ले साले टट्टी कर देता हूँ तेरे गाड़ी पे। ओए तू अंदर नहीं जा सकता, यहाँ सिर्फ मिट्टी की गाड़ियाँ ही अंदर जाती हैं। ठीक है मैं भी आता हूँ। ओए भाई मेरा गाड़ी मिट्टी कलर का कर दो। ठीक है अभी कर देता हूँ। दोस्तों तब तक आप लोग लाइक का बटन दबा दो। अरे चल भाग, हो गया तेरा गाड़ी पेंट। भाई जा रहा हूँ, ऐसे क्यों बोल रहे हो? अरे वो कितनी अच्छी गाड़ी है। चल चल भाई जा अंदर। और आप लोग लाइक